तो गाइज आज मैं खेल रहा था यार लोन वोल्फ एंड एक राउंड में विन करता हूँ एंड सेकंड राउंड में मेरे साथ कुछ ऐसा वाला सीन हो जाता है। अरे एंड ये सब देखने के बाद मेरे बगल में बैठा हुआ मेरा दोस्त का रिएक्शन कुछ ऐसा होता है, बट उसको ये बोल के मैं समझा लेता हूँ। अरे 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 आप नाराज मत होइए, मूड को थोड़ा हल्का करते हैं, ठीक है। इतना ही बोलने के बाद एक वन टेप मारता हूँ तब मेरा दोस्त। क्या बात है, क्या बात है। एंड आगे आप लोग एंजॉय करो। गरीब के घर का मैं हूँ, बिल्डिंग से छूता हूँ, के बस्ती से हूँ, यहीं से आता जुनून। घर में खून 3 साल हुए बेहाल, घर के भाग धक्के खाए हुए फुटपाथ पे, अपने पर आई सिर्फ देके झाके, कल मेरे साथ प्यार तेरे साथ में कौन हाथ देके दूर भागते, कॉल करो मुश्किल में नहीं लगते। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो अपने होने का सबूत दें, लाइक और शेयर करें।